यह छोटी सी पंछी हमिंग बर्ड का हिंदी नाम क्या आपको मालूम है? अगर नहीं तो जानिए इससे जुड़ी इन्फॉर्मेशन, जैसे इनकी लाइफ स्पैन, वेट, फ्लाइंग स्पीड, इनकी स्पीसीज और कुछ लाइन्स इनके फैक्ट्स से जुड़ी। हमारे इस ब्रह्मांड में पृथ्वी एकमात्र ऐसा ग्रह है जहाँ जीवन संभव है। इस पृथ्वी पर आज कई जीव जंतु एवं पंछियों का विचरण रहा है। इन सभी पंछियों में एक पंछी हमिंग बर्ड स्थित है। क्या आप जानते हैं पृथ्वी पर स्थित हमिंग बर्ड का हिंदी नाम क्या है? अगर आप इस बात से पूरी तरह अनजान हैं या आप इस सब को पहली बार सुन रहे हैं तो घबराएं नहीं। आज आपको इसके हिंदी अर्थ को आपसे परिचित कराएंगे एवं साथ ही इस पंछी से जुड़ी महत्वपूर्ण बातों की जानकारी आपको देंगे हमारे इस चैनल में। अंग्रेजी भाषा में कही जाने वाली नाम हमिंगबर्ड को हिंदी भाषा में गुंजन पंछी के नाम से जाना जाता है। यह पंछियों में सबसे छोटी प्रजाति का एक पंछी है जिसे ट्रोचिलिडाई के नाम से भी जाना जाता है। इस प्रजाति के पंछी का आकार काफी छोटा होता है, जिसका माप 7.5 सेंटीमीटर से 13 सेंटीमीटर तक होता है। अब तक के आंकड़ों के अनुसार इस प्रजाति का सबसे छोटा पंछी 5 सेंटीमीटर का पाया गया है, जिसका भार लगभग 2.5 ग्राम से कम है। ये पंछी उड़ने के लिए अपने पंखों को काफी तेजी से चलते हैं, इसकी वजह से एक मधुर ध्वनि उत्पन्न होती है। इनके पंखों से उत्पन्न इस आवाज के कारण इसे हमिंगबर्ड या गुंजन पंछी नाम दिया गया है। सामान्य पंछी मध्य हवा में उड़ान भरने के लिए 12 बीट पर सेकंड के दर से अपने पंखों को फड़फड़ाते हैं, जबकि हमिंगबर्ड के पंखों को फड़फड़ाने का दर 80 बीट पर सेकंड है। अपने इस गुण के कारण कुछ पंछियां हवा में 54 किलोमीटर प्रति हॉर की स्पीड से तो कुछ 79 किलोमीटर प्रति हॉर की स्पीड से उड़ते हैं। अन्य हिमोथर्मिक एनिमल की तुलना में हमिंगबर्ड का मेटाबॉलिज्म सबसे अधिक होता है। ये अपने ऊर्जा की रक्षा के लिए भोजन नहीं मिलाने पर चयापचय दर को धीमा कर देते हैं, जिससे इन्हें लंबे लंबे समय तक ऊर्जा प्राप्त होता है। स्पीसीज ऑफ हमिंगबर्ड मुख्य इनकी 9 प्रजातियां हैं जो इस प्रकार है: बीस, ब्रिलियंट्स, पोएट्स, इमिरेंट्स, हर्मिट्स, मैंगोस, माउंटेन जम्स, पैटागोना, टपेजेस। ये पंछियां स्वयं को अमृत फूल वाले पौधों के साथ संबंध को परिभाषित किया है और साथ ही नए भौगोलिक क्षेत्रों में अपने प्रजाति के पंछियों का फैलाव जारी रहा। जब सभी हमिंगबर्ड अपने उच्च चयापचय एवं ऊंची उड़ान के लिए अमृत फूल पर आश्रित हुए, उस समय फूलों में समन्वित परिवर्तन और बील के आकार ने हमिंगबर्ड और पौधों की नई प्रजातियों के गठन को प्रेरित किया है। इस असाधारण विकासवादी पद्धति के कारण कुल 140 हमिंगबर्ड प्रजातियां एंडेस रेंज में एकजुट हो सकती है। और भी कुछ मिलती जुलती पंछियां हैं जैसे टाउकान बर्ड और कुकू इत्यादि। जीवन काल: पृथ्वी पर रहने वाले हमिंगबर्ड अमेरिका के ट्रोचेलिडाई प्रजाति का पंछी है। यह अमेरिका में बहुत अधिक संख्या में पाया जाता है। इस पंछी का जीवन चक्र का औसतन आयु लगभग 3 से 5 वर्ष है। ये अपने उच्च चयापचय के कारण लंबे अवधि तक जीवित रह सकते हैं। बहुत से पंछियों का अच्छा स्वास्थ्य या अंडे का सही से नहीं सेने के कारण उनकी मृत्यु पहले वर्ष में ही हो जाती है, और जो इस अवधि में स्वस्थ रहता है वो लंबे समय तक जीवित रहते हैं। इस प्रजाति का सबसे लंबी आयु का रिकॉर्ड एक मादा ब्रॉड टेल्ड हमिंगबर्ड के नाम है, जो अपने आरंभिक जीवन काम के 1 साल पिंजरे में बिताया और उस पंछी को पुनः 11 वर्ष के बाद दोबारा पकड़ा गया, जो कुल 12 वर्ष तक जीवित रहा। ब्रॉड टेल्ड हमिंगबर्ड के बाद मादा ब्लैक चेन्ड हमिंगबर्ड 11 वर्ष तक जीवित रही। ये पंछियां अपने अंडे देने के लिए बड़ी मेहनत एवं लगन से पेड़ की डालियां, झाड़ियों, शाखाओं पर छोटे से आकार का घोंसला तैयार करती है। इस घोंसले में ये अपने अंडे को देती है और बच्चों को पालती है। घोंसले के निर्माण की संरचना को संरक्षित एवं मजबूत बनाने के लिए शैवाल एवं माकड़े के जाल का इस्तेमाल करती है। घोंसले के निर्माण के उपरांत चिड़िया इसमें अंडे देती है और परिवेश के तापमान के अनुसार इसे 2 से 3 सप्ताह तक सीखती है। शुक्रिया दोस्तों वीडियो देखने के लिए। आज के लिए बस इतना ही। ऐसी रोजाना वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद। यह छोटी सी पंछी हमिंग बर्ड का हिंदी नाम क्या आपको मालूम है? अगर नहीं तो जानिए